जी अस्सलाम वालेकुम। हाँ जी दोस्तों, क्या हाल चाल है जी? सारे भाई ठीक ठाक हैं। लो जी प्यारे भाई, पहले तसल्ली से शौक करना है, फिर मेरे भाई रब्ता करना है। जोड़ों वाले कबूतर हैं, चाहे जोड़े लगाएं चाहे उड़ाएं। मेरे भाई 20 पीस हैं। ये सामने जोड़ा टैडियों का बैठा है। ये पट्ठा इसकी नंबर मैंने खुद उतारा है, 2 मोहरें लगी हैं। इसका मैं शौक करवा देता हूँ। ये फर्स्ट जो बैठा हुआ है, ये सारे स्टैंडर्ड के कबूतर हैं, उन्होंने जोड़ों के लिए रोके थे। ठीक है जी। ये डेरे से वाहद कबूतर है, मैं डेरे से लेके आया हूँ। 20 पीस है। रंग शंग इनको मैंने कोई नहीं लगाया, रंग इनके अपने इनको लगे हुए हैं। 20 पीस है मेरे भाई। लोकेशन लाहौर की है, कार्गो आल पाकिस्तान हो जाएंगे मेरे भाई। जोड़े लगाएं चाहे इन्हें उड़ाएं, मैं शौक करवा देता हूँ भाइयों को। जी ब्रदर, ये मादी का शौक करें। प्योर चौधरी वाली मादी है, देखें ज़रा माशाल्लाह स्टैंडर्ड की मादी। ब्रदर शौक करें कबूतर का मेरे भाई। जोड़े लगाएं चाहे उड़ाएं, ऐसे स्टैंडर्ड के कबूतर हैं। चेक करें ज़रा, ठीक है जी। पल्ला देखें माशाल्लाह से, ब्रांड पल्ला अल्लाह के हुक्म से। मेरे भाई ये कबूतर का शौक करें। ये रंग लगे हैं, सिया हुआ कबूतर है और गोल भी हुआ ये कबूतर। ये उन्होंने जोड़ों के लिए रोके मेरे भाई। चौधरी वाली मादी देखें ज़रा, रंग इसको लगे हुए हैं। ठीक है जी, और आप शौक कर लें इसका। प्यारे भाई ये डव वाला पट्ठा है, चेक करें इसका पल्ला। इसका मैंने खुद नंबर उतारा है, चेक करें। ब्रांड कबूतर हैं, जोड़े लगाएं चाहे उड़ाएं मेरे भाई, ऐसे स्टैंडर्ड। जी ब्रदर, ये शौक करें ज़रा आप मेरे भाई। जोड़े लगाएं चाहे उड़ाएं, ऐसे लेवल के कबूतर हैं। सारे शाह सिरे नील दुम्बे कबूतर हैं, जैलदार टैडी। ये चेक करें, ठीक है जी। जिसकी समझ में आए वही भाई रब्ता करे। लोकेशन लाहौर शहर, कार्गो आल पाकिस्तान मेरे भाई। ये पट्ठा है माशाल्लाह से, सलारा टैडी नया पट्ठा। चेक करें, चेक करते जाएं कबूतर। ठीक है जी, किस लेवल के ये कबूतर है माशाल्लाह से। ये देख लें।